बिल्लू के पापा शेर के साथ फाइट करते रहते हैं, लेकिन शेर पापा को बुरी तरह से घायल कर देता है। मम्मी रोने लगती है। तभी बिल्लू भी शेर से फाइट करने चला जाता है, लेकिन शेर बिल्लू को भी घायल कर देता है। तभी पापा को एम्बुलेंस में अस्पताल ले जाया जाता है। अस्पताल में पापा का ट्रीटमेंट होता है और पापा अब चल नहीं पाएंगे। तभी बिल्लू जिम जाता है और बहुत मेहनत करता है और बहुत ही ताकतवर बन जाता है। लेकिन तभी कुछ ऐसा होता है जिसे देखने से पहले अगर आप भी अपने पापा से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तभी बिल्लू शेर के साथ फाइट करने जाता है और शेर को मार गिराता है। पापा और मम्मी बिल्लू को गले लगा